हेलो गाइस, वेलकम टू फूड फन एंड फैक्ट्स विद वर्षा इन हिंदी। आज हम बनाने जा रहे हैं सोया चंक्स मंचूरियन। सोया चंक जिसे सोया वड़ी भी कहते हैं। ये बहुत इजीली बन जाता है। अगर आप मंचूरियन पसंद करते हैं और वेजिटेबल मंचूरियन बनाने का टाइम नहीं है तो ये एक आसान ऑप्शन है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। इसके लिए हमें सोया चंक्स या सोया वड़ी लगेगी, जिससे इसे मैंने गर्म पानी में भिगोया है और करीब 15 से 20 मिनट इसे ऐसे ही गर्म पानी में रख दिया है ताकि ये ऐसे फूल जाए और पूरा अंदर पानी एब्जॉर्ब कर ले। इसके अलावा हमने यहाँ हरे प्याज लिए हैं जिसे मैंने बारीक काट लिया है। अदरक लहसुन का मैंने क्रश कर लिया है, आप चाहे तो पेस्ट भी बना सकते हैं। यहाँ मैंने हरी मिर्च लंबी स्लिट काट ली है। 3 छोटे चम्मच कॉर्न स्टार्च, 2 छोटे चम्मच मैदा लिया है। तेल फ्राई करने के लिए और ग्रेवी बनाने के लिए, लाल मिर्च पाउडर, नमक, थाई चिली पेस्ट, सोया सॉस और विनेगर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो पानी इसमें एब्जॉर्ब हो गया है ये हम अच्छे से पानी निचोड़ के निकाल लेंगे। पानी नहीं रहने देंगे। इस तरह से सारा पानी निकाल लेंगे। चंक से हमने पूरा पानी निकाल दिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे, नमक डालेंगे स्वादानुसार, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे जितना आप तीखा खाना चाहें उस हिसाब से, थोड़ा अदरक लहसुन का जो हमने ग्रेटेड पेस्ट बनाया है वो डालेंगे। ये कॉर्न स्टार्च डाल देंगे। मैं थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च बचाऊंगी, इसको हम ग्रेवी में डालेंगे, बाकी सारा इसमें डाल देंगे। इतना सा मैंने बचाया है, देखिए। मैदा भी डाल देंगे, थोड़ा सा ये हम जो सोया सॉस है थोड़ा सा डालेंगे ताकि टेस्ट अंदर तक चला जाए। ग्रेवी में तो हम डालने ही वाले हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सोया चंक्स अच्छे से कोट हो गए हैं। अब इसे हम हाई टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे, डीप फ्राई, जब तक ये गोल्डन ब्राउन ऐसे क्रंच ना हो जाए। करके मैं गरम तेल में छोड़ दूंगी इन्हें। देखिए ये गोल्डन कलर हो गया है। इस टाइम पे हम इसे निकाल देंगे। तेल एक्सेस निकाल देंगे। सोया चंक्स फ्राई करके रेडी कर दिए हैं, इन्हें हम साइड में रख देंगे। और एक अलग पैन में, फ्लैट पैन में, देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल गरम करने के लिए रखा है। इसमें हम ये जो स्प्रिंग अनियंस है ये डाल देंगे, अदरक लहसुन और हरी मिर्च भी डाल देंगे और धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। जब इनका ये कच्चा सा फ्लेवर चला जाएगा उस टाइम पे हम सॉस डालने लगेंगे। अदरक लहसुन प्याज हरी मिर्च अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम हमारी सारी सॉसेस डाल देंगे। यहाँ पे हम सोया सॉस डालेंगे, चिली सॉस डालेंगे, विनेगर बहुत ही थोड़ा डालेंगे क्योंकि चिली सॉस में होता है। थोड़ा सा डालेंगे, ये ढक्कन भर के, इतना आधा ढक्कन करीब मैंने विनेगर डाला है। और सोया सॉस में नमक होता है, थोड़ा सा नमक एडजस्ट कर लेंगे। और थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे, ये चाहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसे मिक्स करेंगे और अब जैसे कि देख रहे हैं आप ये बॉईल हो रहा है। इस टाइम पे ये जो हमने कॉर्न स्टार्च निकाल के रखा था इसमें पानी डाल के इसका पेस्ट बना के इसमें डालेंगे ताकि ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए। ये ऐसे अच्छे से मिला लेंगे, लम्स नहीं रहने देंगे। जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए और ये जब बॉईल हो रहा हो उसी टाइम पे ये जो सॉल्यूशन हमने बनाया है ये इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके हल्का सा उबाल और आने देंगे।
ताकि ये पक जाए। इससे ग्रेवी अच्छी थिक बनती है। इसके बाद जैसे ही ये बॉईल होने लगेगा हम इसमें ये चंक्स डाल देंगे। देखिए हल्का सा बॉईल होने के बाद कैसे ग्रेवी थिक हो जाती है। ये कॉर्न स्टार्च की वजह से अच्छा सा थिकनेस आता है। हम इमीडिएटली ये फ्राई किए हुए सोया चंक्स डाल देंगे और इसे हिलाएंगे, गैस बंद कर देंगे और ये सर्व करने के लिए रेडी है। सोया चंक मंचूरियन बन के रेडी है। इसके ऊपर आप कटे हुए जो हरा प्याज था एकदम बारीक कटा हुआ वो डाल के इसे गरम गरम सर्व करें, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद सॉस को एब्जॉर्ब कर लेता है और बहुत सॉगी हो जाता है, जिसका टेस्ट अच्छा नहीं आता। गरम गरम ये क्रंची भी रहता है और इसके ऊपर सॉस कोटेड रहती है तो ये ज़्यादा टेस्ट लगता है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने आप को मिलती हूँ अगले एपिसोड में। बाय बाय।